रेलवे वालों के लिए एक अच्छी खुशखबरी आ चुकी है कि आरआरबी ने अंडर ग्रेजुएट लेवल एनटीपीसी की एग्ज़ाम डेट अनाउंस कर दी गई है। एनटीपीसी का अंडर ग्रेजुएट एग्ज़ाम 6, 7 और 8, 9 मई को कंडक्ट कराया जाएगा। उसके बाद में जून के अंदर 13 जून से लेकर 21 जून के बीच में आयोजित कराई जाएगी। उसके बीच में इन दोनों डेट के बीच में 1 महीने का लमसम आपके गैप रहने वाला है। तो एनटीपीसी वाले विद्यार्थी थोड़ा अच्छी तरीके से अपनी पढ़ाई को कर लें। जय हिंद, जय भारत। और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए वीडियो सावरकर एकेडमी को फॉलो जरूर करें।